अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी वीडियो अपनी फिल्म बना सकते हैं। जगह प्ले स्टोर पर जाएं, वहां जाकर सर्च करें। डी ये लिखने की देर होती है कि आपको ये ऑप्शन नज़र आएगा, इस पर टिक करें। फिर सर्च करने पर, जैसा कि मैंने इसे पहले डाउनलोड किया हुआ है, आप इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पर कैमरा आएगा, कैमरे पर क्लिक करें। यहाँ पर बहुत से ऑप्शन आ जाते हैं, आप इसमें से कौन से भी चूज कर सकते हैं। मैं आपको यह करके बताता हूँ कि आप कैसे अपनी वीडियो बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसा करने के बाद है आप ये सेविंग होने शुरू होगी। अब इसे डन कर लें। हमारे यूट्यूब चैनल आना बहुत बहुत शुक्रिया। इस लाइक और कमेंट करके जो बताएंगे कि कैसा लगी वीडियो।